हेलो फ्रेंड्स, डेयरी फार्म विज़िट पार्ट 3 में आपका वेलकम है। यहाँ हम लोग फार्म के अंदर आ चुके हैं, जहाँ वहाँ के जो इंचार्ज हैं वो हमें एक एक बात को बहुत अच्छे से बता रहे हैं। और फिर वहाँ के जो लैब टेक्नीशियंस हैं वो हमें बता रहे हैं कि मिल्क का क्वालिटी टेस्ट कैसे की जाती है, उसके स्टैंडर्ड को मेंटेन कैसे किया जाता है, उससे प्रोटीन को अलग कैसे किया जाता है, उसे प्रिजर्व कैसे किया जाता है, उसे और डबल टोन मिल्क कैसे बनाया जाता है। ये सारी चीज़ें वो बहुत अच्छे से बता रहे थे। लेकिन एक्चुअली प्रॉब्लम ये हुई थी कि वो जो बता रहे थे वहाँ के लोकल लैंग्वेज वालों को उतने क्लियरली समझ में नहीं आ रहा था। तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि हमारा जो एक बैचमेट है वो बहुत अच्छे से उन सबको लोकल लैंग्वेज में एक एक बात को बता रहा था, जिससे उन लोगों को भी बहुत हेल्प हुआ वो सारी चीज़ें, वो सारी प्रोसेस समझने में जो वो बता रहे थे। फिर फाइनली हम लोग वहाँ गए जहाँ पे फार्म की मशीनरी सिस्टम सेटल थी। आप देख सकते हैं कि कैसे वहाँ पे क्लीनिंग हो रही है। सो यहाँ के जो इंचार्ज हैं वो हमें बता रहे थे कि जितनी बार भी मिल्क वहाँ पर स्टोर होता है उतनी बार उस कंटेनर को साफ़ किया जाता है। और यहाँ पे वो हमें फिर से वो सारी चीज़ें बता रहे थे कि मिल्क का कलेक्शन कैसे किया जाता है, मिल्क की प्रोसेसिंग कैसे की जाती है, मिल्क को प्रिजर्व कैसे किया जाता है, मिल्क से प्रोटीन को अलग कैसे करते हैं, मिल्क को डबल टोन मिल्क में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। ये सारी चीज़ें हमें बता रहे थे कि उसका स्टैंडर्ड कैसे मेंटेन किया जाता है। लेकिन इसमें सबसे अच्छी बात ये थी कि जो वहाँ के जो इंचार्ज थे वो इतने अच्छे थे, इतना पोलाइट बिहेवियर था उनका कि मतलब कितनी बार भी कोई चीज़ उनसे कोई पूछ ले वो बिल्कुल भी इरिटेट नहीं हो रहे थे और बहुत ही स्माइली फेस के साथ वो हर एक बात को हर बार रिपीट कर रहे थे, चाहे वो कितनी बार भी कोई पूछ ले। सो ये बिहेवियर उनका अच्छा लगा कि वहाँ के स्टूडेंट को उन्होंने फैमिलियर माहौल दिया, उनका कंफर्ट देखा। क्योंकि वैसे भी जब हम कहीं जाते हैं तो थोड़े से नर्वस होते हैं कि पता नहीं वहाँ की चीज़ें कैसी होंगी, वहाँ के स्टाफ्स कैसे होंगे। सो ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी थी वहाँ पे। जो उनके इंचार्ज थे उनको तो इन सब चीज़ों में ग्रेड 1 देना चाहिए, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से वो एक्सप्लेन कर रहे थे। आप ये इस वीडियो में भी देख सकते हैं कि कितना स्माइली फेस के साथ वो एक्सप्लेन कर रहे हैं और स्टूडेंट्स भी काफ़ी कंफर्टेबल हैं उनके साथ। फिर यहाँ से हम लोग प्रोसेसिंग सेक्शन में गए। सो आज के लिए बस इतना ही। अगर मेरा ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।